ਜੀ ਆਇਆਂ ਨੂੰ ਜੀ ਮਾਰਨਿੰਗ ਵਿਦ ਰੈਂਬੋ ਐਂਡ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਨਾਲ ਹੱਸਦੇ ਰਹੋ ਵਸਦੇ ਰਹੋ ਖਾਂਦੇ ਰਹੋ ਪਾਜੀ ਜੀਂਦੇ ਰਹੋ ਜਨਾਬ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਕੌਣ ਆਏ ਨੇ ਜੀ ਜੁਆਇਨ ਕੀਤਾ ਹੈ ਮੁਹੰਮਦ ਦਾਊਦ ਸ਼ੇਖ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਅਸਲਾਮ ਅਲੈਕੁਮ ਵਾਲੇਕੁਮ ਸਲਾਮ ਕੀ ਹਾਲ ਹੈ ਬਿਲਕੁਲ ਠੀਕ ਠਾਕ ਸ਼ੁਕਰ ਫਰਾਂ ਅਨਵਰ ਸਾਹਿਬ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਨੇ ਔਰ ਕਾਸ਼ਾਨ ਵੀ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਨੇ ਜੀ ਜੀ ਔਰ ਇਹ ਜਨਾਬ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਨਵੇਂ ਪ੍ਰਾਹੁਣੇ ਆਏ ਨੇ ਔਰ ਬੜੀ ਮਜ਼ੇਦਾਰ ਜੀ ਗੱਲ ਹੈ ਮੈਂ ਇੱਕ ਨਿਆ ਨਿਜ਼ਾਮੇ ਤਾਲੀਮ ਸੁਣਿਆ ਸੀ ਕੀ ਕਹਿੰਦੇ ਉਹਨੂੰ ਤੁਸੀਂ ਅਸੀਂ ਕਹਿੰਦੇ ਉਹਨੂੰ ਮੈਚੋਰ ਸਟੱਡੀ ਕਨਸੈਪਟ ਮੈਚੋਰ ਸਟੱਡੀ ਕਨਸੈਪਟ ਵੈਸੇ ਤੇ ਇਹਦੇ ਚ ਕਾਫੀ ਚੀਜ਼ਾਂ ਨੇ ਲੇਕਿਨ ਇਹ ਇੱਕ ਮਜ਼ੇਦਾਰ ਚੀਜ਼ ਜਿਹੜੀ ਨਾ ਮੈਚੋਰ ਸਟੱਡੀ ਕਨਸੈਪਟ ਕਿਉਂਕਿ ਫਸਟ ਟਾਈਮ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਜਿਹੜਾ ਮੈਚੋਰ ਕੀ ਮਤਲਬ ਤੁਸੀਂ ਮੈਚੋਰ ਬੰਦੇ ਲੈ ਕੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਸਟੱਡੀ ਕਰਾਉਂਦੇ ਨਹੀਂ ਐਰਾ ਕੁਝ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਕਨਸੈਪਟ ਹੈ ਕਿ ਜਿਹੜਾ ਪ੍ਰੈਕਟੀਸ਼ਨਰ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਮਸਲਨ ਜਿਹੜਾ ਵਰਕਸ਼ਾਪ ਤੋਂ ਮੁੰਡਾ ਕੰਮ ਕਰ ਰਿਹਾ ਸਾਡਾ ਆਰ ਐਂਡ ਡੀ ਸੈੱਲ ਹੈ ਔਰ ਅਸੀਂ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਆਪਣੀ ਯੂਨੀਵਰਸਿਟੀ ਸੈਪਰੇਟ ਆਰ ਐਂਡ ਡੀ ਸੈੱਲ ਬਣਾ ਰਹੇ ਹਾਂ ਇੱਥੇ ਪਾਕਿਸਤਾਨ 'ਚ ਯੂਨੀਵਰਸਿਟੀ ਵੀ ਬਣ ਰਹੀ ਜੀ ਬਿਲਕੁਲ ਅੱਛਾ ਜੀ ਯੂਨੀਵਰਸਿਟੀਜ਼ ਬਹੁਤ ਘੱਟ ਹੁੰਦਾ ਕਿ ਆਰ ਐਂਡ ਡੀ ਸੈੱਲ ਹੋਣ ਅਤੇ ਉਹ ਆਰ ਐਂਡ ਡੀ ਸੈੱਲ ਇਹੀ ਕਰੇਗਾ ਕਿ ਉਹ ਜਿਹੜੇ ਵਰਕਸ਼ਾਪ 'ਚ ਬੱਚੇ ਕੰਮ ਕਰਦੇ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਉੱਥੋਂ ਫੜੇਗਾ ਠੀਕ ਹੈ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਘਰ ਵਾਲਿਆਂ ਨੂੰ ਸਟਾਈਪੈਂਡ ਜਿਹੜਾ ਉਹ ਥੋੜ੍ਹੇ ਪੈਸੇ ਦੇਗਾ ਹਰ ਮਹੀਨੇ ਕਿਉਂਕਿ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਖਰਚਾ ਵੀ ਆਪਣਾ ਚਲਾਉਣਾ ਹੈ ਠੀਕ ਹੈ ਉਸ ਬੱਚੇ ਨੂੰ ਫਿਰ ਅਸੀਂ ਜਿਹੜਾ ਉਹ ਅਸੀਂ ਪੜ੍ਹਾਵਾਂਗੇ ਵੀ ਨਾਲ ਠੀਕ ਹੈ ਨਾਲ ਜਿਹੜਾ ਟੈਕਨੀਕਲ ਕੰਮ ਜੀ ਜੀ ਕਰ ਰਿਹਾ ਸੀ ਟੈਕਨੀਕਲ ਕੰਮ ਕਰ ਰਿਹਾ ਸੀ ਉਹਦੇ 'ਚ ਉਹਦਾ ਦੱਸਾਂਗੇ ਵੀ ਉਹਨੂੰ ਥੋੜ੍ਹਾ ਪੜ੍ਹਾਵਾਂਗੇ ਵੀ ਉਹਦੇ ਬਾਰੇ 'ਚ ਮਸਲਨ ਉਹ ਗੱਡੀ ਜਿਹੜੀ ਉਹ ਗੱਡੀ ਨੂੰ ਵੇਖ ਕੇ ਫੌਰਨ ਦੱਸ ਦਿੰਦਾ ਉਹਦੇ 'ਚ ਨੁਕਸ ਕੀ ਹੈ ਉਹ ਗੱਡੀ ਦੇ ਪੁਰਜ਼ਿਆਂ ਦੇ ਬਾਰੇ ਜਾਣਦਾ ਲੇਕਿਨ ਗੱਡੀ ਦੇ ਪੁਰਜ਼ਿਆਂ ਦੇ ਉੱਤੇ ਲਿਖੀ ਹੋਈ ਚੀਜ਼ ਨਹੀਂ ਉਹ ਪੜ੍ਹ ਸਕਦਾ ਔਰ ਪ੍ਰੀਕੋਸ਼ਨਸ ਕੀ ਨੇ ਅਸੀਂ ਉਹਨੂੰ ਨਾਲ ਪੜ੍ਹਾਵਾਂਗੇ ਵੀ ਔਰ ਤੁਸੀਂ ਇੱਕ ਮਕੈਨਿਕ ਨੂੰ ਇੰਜੀਨੀਅਰ ਪੜ੍ਹਾਓਗੇ ਇੰਜੀਨੀਅਰ ਔਰ ਡਿਗਰੀ ਦਾ ਸ਼ੈਲਟਰ ਦੇਵਾਂਗੇ ਸਭ ਤੋਂ ਵੱਡੀ ਗੱਲ ਕਿਉਂ ਇੱਥੇ ਜਿਹੜਾ ਬੀ ਐਸ ਆਟੋਮੋਬਾਈਲ ਇੰਜੀਨੀਅਰਿੰਗ ਬੱਚਾ ਕਰਦਾ ਉਹ ਫਿਰ ਵੀ ਕਿਤੇ ਨਾ ਕਿਤੇ ਫਿੱਟ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਕਿਉਂਕਿ ਉਹਦੇ ਕੋਲ ਇੱਕ ਡਿਗਰੀ ਦਾ ਸ਼ੈਲਟਰ ਹੁੰਦਾ ਉਹਦੇ ਕੋਲ ਡਿਗਰੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਜਦਕਿ ਉਹ ਬੱਚਾ ਆ ਗਿਆ ਔਰ ਉਹਦਾ ਸਾਰੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਮੁਸਤਕਬਿਲ ਇਹ ਨਹੀਂ ਕਿ ਉਹਦੇ ਕੱਪੜੇ ਖਰਾਬ ਰਹਿਣਗੇ ਉਹ ਸਾਰੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਗਰੀਬੀ 'ਚ ਗੁਜ਼ਾਰੇਗਾ ਉਹਦਾ ਵੀ ਹੱਕ ਬਣਦਾ ਅੱਛੀ ਉਹਨੂੰ ਵੱਡੇ ਹੋਣ ਤੱਕ ਹੀ ਆਵਾਜ਼ ਆਉਂਦੀ ਉਹ ਛੋਟੇ ਬਿਲਕੁਲ ਉਹ ਛੋਟਾ ਹੀ ਰਹਿੰਦਾ ਭਾਵੇਂ ਉਹ 50 ਸਾਲ ਦਾ ਹੋ ਜਾਏ ਯਾਰ ਕਿੱਧਰ ਚੱਲੇ ਉਸਤਾਦ ਛੋਟੇ ਕੋਲ ਚੱਲੇ ਡਿਗਰੀ ਦਾ ਸ਼ੈਲਟਰ ਦੇਵਾਂਗੇ ਔਰ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਉਹ ਬੱਚਾ ਅਗਰ ਬਾਹਰ ਵੀ ਜਾਂਦਾ ਬਾਹਰ ਦੇ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਵੀ ਜ਼ਿਆਦਾ ਜੀ ਮੈਂ ਖੁਦ ਵੀ ਇਸਮੇ 2008 ਸੇ 2010 ਕੇ ਦੌਰਾਨ ਜੋ ਹੈ ਇਸ ਮੁਲਕ ਪੇ ਜੋ ਹਾਲਾਤ ਗੁਜ਼ਰੇ ਹੈ ਖਾਸ ਤੌਰ ਪੇ ਤੋ ਬਤੌਰ ਨੌਜਵਾਨ ਹਮ ਲੋਗੋਂ ਨੇ ਇਸ ਪੇ ਕਾਫੀ ਗੌਰ ਫਿਕਰ ਕੀਆ ਇਸ ਵਕਤ ਨੌਜਵਾਨ ਬੜਾ ਗੈਰ ਯਕੀਨੀ ਕੀ ਸੂਰਤ ਹਾਲ ਮੇ ਹੈ ਉਸਕੋ ਆਪਣੇ ਮੁਸਤਕਬਲ ਕਾ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਹੈ ਬਿਲਕੁਲ ਡਾਇਰੈਕਸ਼ਨ ਲੈਸ ਹੈ ਉਸੇ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਹੈ ਉਹਨੇ ਆਗੇ ਚੱਲ ਕੇ ਕਿਆ ਕਰਨਾ ਅਲਟੀਮੇਟਲੀ ਉਸਕਾ ਕਿਆ ਨਤੀਜਾ ਨਿਕਲ ਰਿਹਾ ਉਹ ਜਾਂ ਕਿਸੀ ਦਹਿਸ਼ਤਗਰਦ ਤਨਜ਼ੀਮ ਕਾ ਹਿੱਸਾ ਬਣ ਜਾਤਾ ਹੈ ਜਾਂ ਕਿਸੀ ਮਜ਼ਹਬੀ ਤਨਜ਼ੀਮ ਕਾ ਹਿੱਸਾ ਬਣ ਜਾਤਾ ਹੈ ਜਿਸਕੀ ਵਜ੍ਹਾ ਸੇ ਇਸ ਮੁਲਕ ਮੇ ਇੰਤਸ਼ਾਰ ਫੈਲਦਾ ਹਮਨੇ ਇਸ ਚੀਜ਼ ਕੋ ਮੱਦੇਨਜ਼ਰ ਰੱਖਾ ਕਿ ਕੈਸੇ ਹਮ ਉਸਕੀ ਜੋ ਉਸਕਾ ਪੋਟੈਂਸ਼ੀਅਲ ਹੈ ਉਸਕੋ ਪੋਜ਼ੀਟਿਵਲੀ ਯੂਟੀਲਾਈਜ਼ ਕਰ ਸਕਤੇ ਹੈ ਸ਼ਾਇਦ ਮੈਂ ਸ਼ੇਅਰ ਕਰਦਾ ਚਲੂੰ ਕੁਛ ਫੈਕਟਸ ਕਿ ਅਗਰ ਹਮ ਚਾਹੇ ਹਮਾਰੇ ਜੋ ਫੋਰਨ ਰਿਜ਼ਰਵਸ ਹੈ ਉਹ ਬੜ ਸਕਤੇ ਹੈ ਅਗਰ ਹਮ ਸਕਿਲਡ ਲੇਬਰ ਐਕਸਪੋਰਟ ਕੋ ਆਪਣੀ ਇੰਡਸਟਰੀ ਬਣਾ ਲੇ ਅਬ ਯਕੀਨ ਕਰੇ ਕਿ ਜਰਮਨੀ ਰੀਸੈਂਟਲੀ ਵਹਾਂ ਕੀ ਲੇਬਰ ਔਰਗਨਾਈਜੇਸ਼ਨ ਕੇ ਜੋ ਹੈਡ ਹੈ ਉਹਨਾਂ ਰੀਸੈਂਟਲੀ ਇੱਕ ਸਟੇਟਮੈਂਟ ਦੀ ਹੈ ਕਿ ਹਮੇ ਇਨ ਫਿਊਚਰ 60-70 lakh ਸਕਿਲਡ ਪੀਪਲ ਜੋ ਹੈ ਉਨਕੀ ਜ਼ਰੂਰਤ ਹੈ ਅਗਰ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਹੀ ਉਸ ਜ਼ਰੂਰਤ ਕੋ ਪੂਰਾ ਕਰੇ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਯਹਾਂ ਸੇ ਲੋਕ ਭੇਜੇ ਤੋ ਕਿਤਨਾ ਜ਼ਿਆਦਾ ਹਮ ਆਪਣੇ ਫੋਰਨ ਰਿਜ਼ਰਵ ਜੋ ਹੈ ਉਹ ਬੜਾ ਸਕਤੇ ਹੈ ਤੋ ਨੌਜਵਾਨ ਜੋ ਹੈ ਅਗਰ ਹਮ ਉਸਕੋ ਟ੍ਰੇਨ ਕਰੇਂਗੇ ਤੋ ਉਸਕੋ ਆਬਵੀਅਸਲੀ ਜੋਬ ਮਿਲੇਗੀ ਔਰ ਸਭ ਸੇ ਬੜੀ ਬਾਤ ਇਹ ਕਿ ਯਹਾਂ ਪੇ ਜੋਬਸ ਹੈ ਇੰਡਸਟਰੀਸਟ ਕਹਤਾ ਹੈ ਮੇਰੇ ਪਾਸ ਜੋਬਸ ਹੈ ਲੇਕਿਨ ਉਹ ਕਹਤਾ ਹੈ ਕਿ ਕੋਈ ਬੰਦਾ ਨਹੀਂ ਹੈ ਮੈਨੇ ਮਾਸਟਰਸ ਕੀਏ ਹੋਏ ਬੰਦੇ ਕੋ ਕਿਆ ਕਰਨਾ ਮੁਝੇ ਤੋ ਉਹ ਬੰਦਾ ਚਾਹੀਏ ਜੋ ਮੇਰੀ ਮਸ਼ੀਨ ਆਪਰੇਟ ਕਰ ਸਕੇ ਮੁਝੇ ਤੋ ਇਲੈਕਟ੍ਰੀਸ਼ੀਅਨ ਚਾਹੀਏ ਮੁਝੇ ਤੋ ਟੈਕਨੀਕਲ ਬੰਦਾ ਚਾਹੀਏ ਜੋ ਮੇਰੀ ਫੈਕਟਰੀ ਚਲਾ ਸਕੇ ਮੈਨੇ ਇੱਕ ਬੰਦੇ ਕੋ ਸਿਰਫ ਬਾਹੂ ਤੋਂ ਨਹੀਂ ਬਣਾਉਣਾ ਬਿਠਾਉਣਾ ਤੋਂ ਨਹੀਂ ਹੈ ਆਬਵੀਅਸਲੀ ਕੰਮ ਵੀ ਕੋਈ ਆਤਾ ਹੈ ਸਕਿੱਲ ਜੋ ਹੈ ਉਹ ਬਹੁਤ ਜ਼ਰੂਰੀ ਹੈ ਹੁਨਰਮੰਦ ਬੰਦਾ ਕਹੀਂ ਵੀ ਬੈਠ ਕੇ ਆਪਣਾ ਰਿਜ਼ਕ ਕਮਾ ਸਕਦਾ ਹੈ ਇਹ ਸਭ ਤੋਂ ਇੰਪੋਰਟੈਂਟ ਹੁਨਰ ਹੱਥ 'ਚ ਹੁਨਰ ਹੋਵੇ ਤੇ ਫਿਰ ਤੁਸੀਂ ਕਦੀ ਵੀ ਭੁੱਖੇ ਨਹੀਂ ਮਾਰ ਸਕਦੇ ਅੱਛਾ ਯੂਨੀਵਰਸਿਟੀ ਜੋ ਆਪ ਬਣਾ ਰਹੇ ਹੈ ਤਾਂ ਇਸਮੇ ਕੌਣ ਕੌਣ ਲੋਕ ਆਪਕੇ ਸਾਥ ਹੈ ਕਿਨ ਕੀ ਕਿਤੋਂ ਗਵਰਨਮੈਂਟ ਕੋ ਜ਼ਮੀਨ ਦਿੱਤੀ ਹੈ ਜਾਂ ਕੁਝ ਕੀਤਾ ਹੈ ਕੋਈ ਅੱਛਾ ਐਰੀ ਸਭ ਤੋਂ ਮਜ਼ੇਦਾਰ ਗੱਲ ਇਹ ਜੇ ਕਿ ਸ਼ਾਇਦ ਤੁਸੀਂ ਹੈਰਾਨ ਵੀ ਹੋ ਕਿ ਇਸ ਯੂਨੀਵਰਸਿਟੀ ਨੂੰ ਬਣਾਉਣ ਵਾਲੇ ਸਟੂਡੈਂਟਸ ਹੀ ਨੇ ਮੈਂ ਖੁਦ ਮੈਨੇਜਿੰਗ ਟਰਸਟੀ ਹਾਂ ਔਰ ਇਸ ਯੂਨੀਵਰਸਿਟੀ ਦਾ ਅਸੀਂ ਜਿਹੜਾ ਇਹ ਆਈਡੀਆ ਡਿਊਰਿੰਗ ਦੈਟ ਪ੍ਰੋਸੈਸ ਜਿਹੜਾ ਉਹ ਅਸੀਂ ਫਲੋਟ ਕੀਤਾ ਜਿਹਨੂੰ ਆਈਡੀਆ ਅਸੀਂ ਆਪਣੇ ਇਰਦ ਗਿਰਦ ਹਲਕੇ ਜਿਹਨਾਂ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਜਾਣਦੇ ਸੀ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਇੱਕ ਜਗ੍ਹਾ 'ਤੇ ਇਕੱਠਾ ਕੀਤਾ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਆਪਣਾ ਆਈਡੀਆ ਦੱਸਿਆ ਕਿ ਅਸੀਂ ਇਹ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹਾਂ ਇਸ ਮੁਲਕ ਵਾਸਤੇ ਅਤੇ ਉਦੋਂ ਸਾਨੂੰ ਚੌਧਰੀ ਮੁਹੰਮਦ ਇਕਬਾਲ ਸਾਹਿਬ ਜੋ ਕਿ ਸਾਬਕ ਸੂਬਾਈ ਵਜ਼ੀਰ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਜ਼ਮੀਨ ਸਾਨੂੰ ਤੋਹਫੇ ਦੇ ਤੌਰ 'ਤੇ ਦਿੱਤੀ ਅੱਛਾ ਉਦੋਂ ਫਿਰ ਕਿਹੜੀ ਜਗ੍ਹਾ 'ਤੇ ਇਹ ਮੇਨ ਖਿਆਲੀ ਬਾਈ ਪਾਸ 'ਤੇ ਗੁਜਰਾਂਵਾਲਾ ਔਰ ਉਹ ਇਹ ਜ਼ਮੀਨ ਐਸੀ ਜਗ੍ਹਾ 'ਤੇ ਹੋਵੇ ਕਿ ਜਿਹਨੂੰ 4-5 ਵੱਡੇ ਇੰਡਸਟਰੀਅਲ ਹੱਬ ਲੱਗਦੇ ਨੇ ਯਾਨੀ ਕਿ 4-5 ਵੱਡੀਆਂ ਇੰਡਸਟਰੀਆਂ ਦੇ ਹੱਬ
सियालकोट हो गया, शेखपुरा हो गया, गुजरात हो गया, फिर लाहौर भी ऑब्वियसली गुजरांवाला तो है ही है, तो यह वे इंडस्ट्रियल हब जो उस लैंड लगते हैं उस जमीन में, यह शेखपुरा रोड से हैगी मेन ख्याली बाईपास शेखपुरा गुजरांवाला ट्रकों के अड्डे को चल के। जी जी बिल्कुल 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 उसी मेन रोड से हैगी, तो वह उत्थे जड़ा ना जमीन असी सानू उन्होंने तोहफे के तौर पर दी। फिर असी जो एरे नक्शे नक्शाजात मुकम्मल करवाए ने और फिजिबिलिटी कंप्लीट करवाई है, तो नाल बिल्डर एक जो असी हम कॉन्टैक्ट कर जा रहे हैं जोड़ा इन कंसट्रक्ट करेगा इंशाला। तो असी अपना चेयरपर्सन इस मुल्क की मुमताज शख्सियत जनाब हमीद अख्तर साहब न रखे है। अच्छा। एक प्रोग्रेसिव माइंड के बंदे ने, अक्सर लोग साढ़े को सवाल पूछते हैं कि तुम वे कारोबारी आदमी नहीं क्यों नहीं रहा जो चेयरपर्सन रखे, तो कोई शक नहीं वड्डा कारोबारी आदमी भी यार चेयरपर्सन हो सकता सी, लेकिन सब तो वड्डी गल होंदी क्रेडिबिलिटी और किस बंदे दा किस फील्ड च किन्ना काम है। हमीद अख्तर साहब जिहड़े ने उह सभी जानते हैं कि उन्होंने सारी जिंदगी अपनी इंसानियत की खिदमत वास्ते वक्फ की। फिर अगर असी बोर्ड बनाया और सानू बड़ी मतलब खुशी है कि इरफान मुफ्ती साहब जैसे बंदे जो कि साउथ एशियन पार्टनरशिप के हैड ने वो साढ़े नाल एरे च जुड़े और अनकरीब कुछ असी कुछ होर लोगों भी बोर्ड च शामिल कर जा रहे हैं, लेकिन एरी टोटल मैनेजमेंट वो स्टूडेंट्स कर रहे हैं, टोटल एरी जी मैनेजमेंट है जिनी भी वो सारे स्टूडेंट्स ठीक है। असी बड़ी जनाब अपना खुशी हुई और एक ऐसी ऐसी सोच तुसी लैके अगे चले जी, अज तो पहले 60 साल किसी को ख्याल नहीं आया कि असी एक मकैनिक नू और मकैनिक बच्चे साढ़े को बड़ा बड़ा आला मकैनिक, कोई शक नहीं बड़ा बड़ा आला पूरी दुनिया से राज कर सकता साडा मकैनिक, और उन्हें तुम अगर तालीम और नाल ही एजुकेशन भी दे के बिल्कुल और डिग्री भी दोगे कि वो पूरी दुनिया कितने भी जाके डिग्री के बलबोते से काम कर सकता है, वरना यह मकैनिक किसी दुनिया की जगह पर जाके काम नहीं कर सकता, वरना बड़े बड़े अंग्रेजों को बेहतरीन मकैनिक बेहतरीन। बहुत सानू बड़ी खुशी हुई है थोड़े नाल ही अगे और गल करांगे, साढ़े को फरा जी बैठे ने उन्होंने भी बड़ी आला आवाज़ है, तुम गाना सुने होगा वे चंगा नहीं हो कीता बीबा। जी जी बिल्कुल बिल्कुल वो इन्हों की आवाज़ है, वाह जबरदस्त। ते इधर देखो ना नाल मेरा तो पसंदीदा गाना है, पसंदीदा गाना है ना जी जी। ते तुहाडे आने तो पहले असीं वो सुना चुके हैं, लेकिन एक बोल तुहाडे वास्ते जरूर होएगा। ते इधर देखो जरा काशान साहब की कमाल करते हैं, काशान साहब जरा कोई की सुना रहे हो? ये मैं पाकिस्तानी सॉन्ग है जी, ये अभी ना जी सुनाई। मैं आप बड़ा मुतासर हो, फरा जी तुसी को मुतासर हो सोच तो कि नहीं?
बहुत अच्छी सोच है और ऐसे यंगस्टर्स हैं जिनकी सोच आगे आनी चाहिए। जिथे मर्जी दुनिया के किसी म्यूजिशियन नाल खिलार दो, हिला के रख देगा, हिला के रख देगा साडा पाकिस्तानी बच्चा। क्यों भाई हैं काशान, अले उम्र ही क्या है, अभी उम्र ही क्या है आपकी बेटा, बड़ा काम करना और साडा फखर होने जी हिला के रख देगा साडा पाकिस्तानी बच्चा। क्यों भाई हैं काशान, अले उम्र ही क्या है, अभी उम्र ही क्या है आपकी बेटा, बड़ा काम करना और साडा फखर होने जी बड़े होके। अब हम ब्रेक पे चलते हैं, ब्रेक से वापस आकर आपसे और भी बातें होंगी और फरा भी हमारे साथ हैं और तुम्हारे पसंद का गाना फिर एक बार गुनगुनाऊंगा। जी जी स्टे ट्यून्ड, वी विल बी बैक सून। जी वेलकम बैक, ब्रेक से वापस आ चुके हैं और शेख साहब हमारे साथ मौजूद हैं। अच्छा ये बताइए कि आपके बारे में सुना गया है कि आप इंग्लिश न्यूज़पेपर में भी कॉलम लिखते हैं और कम उम्र कॉलम नगार। जी मैं आई वॉज 17 ईयर्स ओल्ड, मैं 17 साल का था जब मेरा एक आर्टिकल जो है वो एक बड़े कौमी अंग्रेज़ी अखबार पोस्ट जो कि खबरें ग्रुप का भी स्टार्ट हुआ था, मैंने इंटरव्यू किया था कमर योरश का। इन दिनों बुकटी जो है उनकी हलाकत का काफ़ी मामला जो है वो चल रहा था, काफ़ी बर्निंग इशू था, तो उनका मैंने इंटरव्यू किया था। तो देन ये सिलसिला आगे चला पोस्ट और फिर मैंने एसोसिएशन ऑफ यंग जर्नलिस्ट एंड राइटर्स, अमेरिकन एसोसिएशन है उसका मैं मेंबर भी रहा, उनकी वेबसाइट्स पर भी फिर मेरे पब्लिश होते रहे आर्टिकल। माशाल्लाह। देन मैंने कटिंग एज के लिए लिखा जो कि एक इंटरनेशनल मैगजीन है उसके लिए लिखा और ये सिलसिला चल रहा है। कोई अवार्ड शिवार्ड का भी जिक्र कर रहे हो तुसी? जी मैनू जड़ा है वह बरगद जो कि इस मुल्क की वड्डी नौजवानों की तंजीम चाहती है, उन्होंने UNFPA जड़ा है यूनाइटेड नेशन पॉपुलेशन फंड के नाल मिलकर एक अवार्ड्स करवाए सन जिदे मैनू जड़ा वो बेस्ट वॉलंटियर ऑफ द ईयर अवार्ड भी जड़ा वो मिलया सी। किस ईयर होया सी? 2010। अच्छा 2010। जी जी दिखाना जरा बेस्ट वॉलंटियर अवार्ड। अच्छा मैं दिखा सी जरा अपने देखने वाले भी दस दिए जी। और मजीद आपके बारे में भी सुना गया है कि आपकी जाती काफ़ी अचीवमेंट्स हैं। सबसे की ने सब तो पहले यह सफ़र जरा शुरू होया 2005 शुरू होया, मैनू मौका मिलया पाकिस्तान में वर्ल्ड सोशल फोरम होया। अच्छा पाकिस्तान कराची एक्सपो सेंटर 2005 और मैं एरे मौका मिलया जान का जिदे मेरी मेरे लिए ऑनर की गल है कि ना सिर्फ मुल्की बल्कि बैन अवी शख्सियात ने मैं मिलन का मौका मिलया और जाती तौर पर मिलन का मौका मिलया जिदे आज़ाद सॉरी जम्मू एंड कश्मीर के यासीन मलिक साहब जो कि एक जड़े ने रेवोल्यूशनरी लीडर भी ने, यासीन मलिक साहब फारूक साहब जड़े ने उन्होंने जाती तौर पर मिलन का मौका मिलया। फिर इस तरह तारिक साहब यूके तो जड़े ने उन्होंने मिलने का मैं मौका मिले तो इस तरह काफ़ी उत्थे मेरा जोड़ा ना वीएन वो काफ़ी ब्रॉड होया जो मैं दूसरे ममालिक दे लोगों ना उन्होंने मसाइल सुने फिर अपने मसाइल उन्होंने शेयर किए उत्थे मैं काफ़ी चीज़ों की समझ आई और दुनिया के हवाले ना मेरा जोड़ा ना वो दिमाग थोड़ा खुलिया। दैन आई स्टार्टेड दिस जोड़ा वो मूवमेंट तो मैं इस सिस्टम जोड़ा प्रॉब्लम ज़्यादा नहीं पूरी दुनिया को कोई शक नहीं साढ़े प्रॉब्लम ज़्यादा ने लेकिन मैं भी दसदा चला कि साढ़े जो पोटेंशियल भी सब तो ज़्यादा है साढ़ा पोटेंशियल है तो इस इन हालात भी देखो हंसी हंसी जा रहे हैं और अजू वेखो खुश है यार की हाल है इस हालात भी खाने रोटी नहीं सौन जगह नहीं पाने कपड़ा नहीं महंगाई ने मत मारी फिर भी खुश ने तो जी ऐसी कौम है तो ये समझो पट्टी चो निकल रही है कोई शक आने वाले वक्त ने इस किस्म का होना है पूरी दुनिया से राज कर लेकिन आपकी क्या ओपिनियन है कि आज का नौजवान जी जी कहाँ खड़ा है आप कहाँ देख मैं तो आज के नौजवान को जो है वो मैंने जैसा कि बताया आपको कि बिल्कुल उसका मतलब कोई मुस्तकबिल नहीं उसे अपना नज़र आ रहा और कोई उसे आगे रास्ता ही नहीं नज़र आ रहा जो कि जिम्मेदारी है हमारी भी कि हम हमारी गवर्नमेंट की भी एक जिम्मेदारी एक हद तक बनती है कम्प्लीट तो नहीं मैं गवर्नमेंट को जिम्मेदारी दूंगा
कि वो भी हमारी यूथ को जब वज़ीर आज़म एक जगह पर खड़े होकर कहता है कि मुझे फ़ख्र है कि मेरा मुल्क उन मुल्कों में शुमार होता है कि जिसकी जिसमें नौजवानों की तादाद सबसे ज़्यादा है, तो वज़ीर आज़म को ये भी पता होना चाहिए कि हमारा जो यूथ का जो एग्जैक्ट डाटा है वो भी यूनाइटेड स्टेट्स डिपार्टमेंट के पास है, हम लोग हमारी यूथ मिनिस्ट्री के पास भी नहीं है। 62.3% हमारे यहाँ पर यूथ है और 15 से 29 साल की उम्र के दरमियान 5.5 करोड़ नौजवान इस मुल्क में हैं, 5.5 करोड़। और सबसे बड़ा अलमिया ये यूनिवर्सिटीज तक सिर्फ 6 लाख नौजवान पहुँचता है। क्यों? क्योंकि महंगा निज़ाम तालीम है, कोई अफोर्ड नहीं कर सकता, और वो भी 6 लाख जब अपनी डिग्री लेके निकलता बाहर तो उसे इंडस्ट्रियलिस्ट लेता नहीं, वो कहता भाई मुझे हुनरमंद बनना चाहिए। तो इस कॉन्सेप्ट को भी कि नौजवानों को जो है वो एक रास्ता, एक डायरेक्शन दीजिए। हमारा एक और इंपॉर्टेंट पॉइंट मैं आपसे शेयर करता चलूँगी, हमने सिर्फ उसे टेक्निकल एंड वोकेशनल ट्रेन, सिर्फ टेक्निकल एंड वोकेशनल ट्रेन नहीं करना, हमने उसे सोशली अवेयर भी करना है, हमने उसको ये भी बताना है कि भाई तुम्हारी डिमांड कितनी है मार्केट में। लेकिन आपकी जो यूनिवर्सिटी है वो बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट है, उसमें बुक्स वगैरह या कोई ऐसा? इसमें जो है हम एक स्टैंडर्डाइज, लो स्टैंडर्डाइज फी रखेंगे, लेकिन हम किसी बच्चे को इस वजह से नहीं छोड़ेंगे कि वो मतलब अफोर्ड नहीं कर सकता। और तो अगर वो एक रुपया भी नहीं दे सकता कोई मसला नहीं, वो पढ़े। अच्छा, मतलब तुसी इस तरह के मकैनिक बनाना चाहते हो मुल्क दे विच, वो कोई भी काम करता होगा, कोई भी पेशा जो है वो बुरा नहीं, बुरा बड़े नहीं, इज्जत वाले पेशे ने सारे, कोई शक नहीं। जिस तरह असं देखने बाहर दूसरे मुल्कों में, तुम भी गए हो, अभी भी जाते रहने, तुम भी जाते रहते हो कि उत्थे अगर कोई छोटा छोटे छोटे तो छोटा काम करने वाले भी है ना, तो वो बड़ा वैल सेटल्ड और अपनी बाइक या मोवो से वो पूरा औजार शजार लाए तो कोई मैली हालत नहीं होएगा, अच्छी गुफ्तगु करेगा, उठना बैठना था, खाना खाएगा तो छुरी कांटे उन्होंने इस्तेमाल करना होगा। तुम इस किस्म का मकैनिक बनाना चाह रहे हो आने वाले वक्त में, इवन के बाहर कोई प्लंबर भी आता है ना तो वो अपनी गाड़ी पे अपने मोबाइल के साथ आराम से, और उसके अपने एक टूल्स होते हैं बकायदा, बड़ा खूबसूरत सा सेट होता है। साडे एथे जेड़ा मकैनिक है या जो पेशे तो ताल्लुक रखने वाला बंदा है कॉम्प्लेक्स का भी किसी हद तक शिकार है, और वजह असी लोग हैं, क्योंकि असी लोगों ने अपने माइंड सेट बना लेने कि नहीं ऐ तो कमतर आदमी है मकैनिक है, हत्ता कि अपने हाथ नाल कमा रहे हैं, साढ़े तो ज्यादा मेहनत करके खांदा। एक चीज के तुसी एथो अंदाजा लाओ कि मैं इस मुल्क के लोग किन्ने जिंदा दे लोग ने कि असी दो बच्चियां दा असी इलाज करवाया आगा खान हॉस्पिटल तो। एक दफा इस तरह एक मेरे दोस्त हैं, उन्होंने एक मतलब नौजवान आदमी और मैंने मिलवाया, तो उन्होंने मैं अपना वाक्य दसा कि यार मेरे दो बच्चे ने, मैं 9 साल तो कोशिश कर रहा हाँ लेकिन उन्होंने कुछ बन नहीं रहा। उन्होंने एक बीमारी सी माइकोपोलीडोसिस 6 टाइप 6, वो बड़ी रेयर डिजीज़ है, वो पाकिस्तान च ईवन के उस बंदे नो अनपढ़ आदमी है, उन्हें रिसर्च की थी है, उन्हें दसिया है कि 5 बच्चे ने सिर्फ पूरे पाकिस्तान इस बीमारी दे, उस बीमारी से तुहाड़ियां हड्डियां नहीं वड़दियां, बाकी मतलब दिल जिगर गुर्दा वधदा लेकिन हड्डियां नहीं तुहाड़ियां वड़दियां। तो उदों मैं सोच रहा सी कि 8 लाख रुपया मैं कितों मतलब इकट्ठा करांगा, तो तुम यकीन करो कि ना चाहद्या होया भी मतलब मैं चाह भी नहीं रहा, मैं पता सी कि मैं नहीं इकट्ठा कर सकता सी, लेकिन मेरे मुँह चो हाँ निकल गया, और दैन फिर असी यह मूवमेंट उतो स्टार्ट की थी, और अल्लाह ताला दी ज़ात ने साडा साथ दिता रहे। मैं समझना कि मैं खुद नहीं समझ आई कि किस तरह इन्नी अमाउंट इकट्ठी हो गई, और 8 लाख रुपया इकट्ठा भी हो गया, और माशाल्लाह उन्होंने कराची च ने और उन्होंने दोवे बच्चों का जो इलाज चल रहा, और सब तो वड्डी गल एरे च की है कि मैं जिहड़ा इस सब मूवमेंट च सब तो ज़्यादा पैसा गरीब बंदे ने दिता, ईवन के उस बंदे ने भी दिता है एक रेहड़ी वाला कि साहब मैं अज जिहड़ा ना उन्होंने मैंने फोन किया कि साहब अज मेरी जिनी दिहाड़ी है ना मैं तुहानू देना चाह रहा। एक दुकान वाले ने फोन किया मेरी जनाब अज दिहाड़ी 1000 रुपये लगी दुकान की, मैं कार नहीं लैके जाना चाह रहा, मैं अज तुहानू देना चाह रहा। ऐसे बंदे भी आने माशाल्लाह इत्थे कि उन्हां वास्ते 8-10 करोड़ रुपया कुछ भी नहीं है, जिवें साडे वास्ते 20-25 रुपये ने कुछ भी नहीं है। बिल्कुल ठीक कह रहे हो, बिल्कुल ठीक कह रहे हो, अमीर आदमी बिल्कुल भी फिर थोड़ा जा अल्ला गुला करिए ताकि इन्हों की जो मकसद से वह साढ़े सामने आ गया और तुहाडे भी सामने आ गया, तो इंशाल्लाह इहदे ते अल्लाह करे असीं सारे मिलकर दुआ करांगे कि जो एम लैके टुरे ने अल्लाह ताला इन्हां नूं कामयाब करे। जी मिलने एक ब्रेक तो बाद।
जी आए नो जी, असी ब्रेक तो आ गए हैं जी वापस। जनाब फरा अनवर साहिबा, काशान और दाऊद शेख साहब साढ़े नाल ने। अच्छा जरा इधर आइए, कि कह रहे सो एल्बम बन रही है? हाँ जी। ते किदे नाल, अपने सोलो ही ने या कोई नाल? नहीं नहीं, एल्बम मेरा सोलो दा है, ते उन जी मैं जिसको काफी कर रही है। राज साहब नाल तुहाडा एक बड़ा हिट गाना जेड़ा इन्हां नूं पसंद है, और तुसी उस तो अलावा भी आ रहे ने मेरे दो तीन गाने। हां जी बिल्कुल। इत्थे होए ने या नहीं? म्यूजिक इत्थे अरेंज होया, मगर इंडिया दे गाने ने। पिक्चराइज उत्थे ओ उत्थे वोकल उत्थे होएगा? नहीं नहीं, वोकल इत्थे हो गया है। वोकल इत्थे ही हो गया? हां जी, मगर पिक्चराइज उत्थे होणगे। पिक्चराइज उत्थे होणगे। अच्छा, म्यूजिक म्यूजिक उधरों ही आया ट्रैक बन के? म्यूजिक भी साड़ा। अच्छा, आवाजा भी साड़ियां। ओके, ये बड़ी खुशी दी गल है। हां जी, ये बड़ी अच्छी गल है। यहां से सारा म्यूजिक आवाज वहां पे इंडिया में चले। हां, पिक्चराइज उधर हो गए। ये इथों क्यों नहीं असी गांदे ते क्यों नहीं हिट होंदे? उथों क्यों हिट होना पैंदा पता नहीं है, ते लोकां नूं पता होवे। इंडिया को इंडिया सिंग इंडिया का नाल पे फोरन कहेंगे। ये बात सही है वैसे, कि ये तो लोगों को पता है। हाँ, लोगों को पता हो, लोग पता हो कि वहाँ से इंडिया की बात करते ही वो कहते कि पता नहीं इंडिया से आया है, पता नहीं क्या है, इंडिया से आया है अपना। ओहो, लेकिन असि कहने अपना फिर अपना होंगे, भावे ओहो या भावे जो हो, लेकिन अपना फिर अपना ही होंगे। क्या ख्याल है दाऊ साहब, अपनी चीज़ों की लोग कदर क्यों नहीं करते हमारे मुल्क में? नौजवान जो है कदर करता, लेकिन मतलब राह नहीं है या कोई ऐसा और कोई और प्लेटफॉर्म नहीं है। नौजवानों की मुलाकात होंगी, उन्होंने कहना अपने आप अपनी चीज़ा देखा करो, अपन चीज़ा पसंद करो, क्यों पड़ोसी मुल्क दीज़ा मरी जाते? लेकिन एक होर फैक्ट देखो, जिस तरह तुम गल की है कि पड़ोसी मुल्क बाहर हाल सानू इस चीज़ को डिनाई नहीं करना चाहिए, नहीं कोई क्वालिटी नू प्रोड्यूस कर रहे हैं। अगर असी भी उस क्वालिटी नू प्रोड्यूस करिए तो मेरा नहीं ख्याल के लोग ऐसे तो क्यों नहीं पसंद करेंगे। लोग जिस तरह मतलब साडा ही सिंगर आतिफ असलम जो गया करन दी गल ही है, वो गल वही है ना, मतलब पूरे च राहत फतेह अली साडे ही, राहत फतेह अली खान साडा, इरान साडा, की साडा, जिन्ने भी अच्छियां वागा ने साडे मुल्क दी हैं, मगर यूज करना नहीं आ रहा। और किसी और मुल्क ते जाके यूज कर दे ने ते हिट हो गए ने। प्लेटफार्म असी नहीं दे रहे, वो प्लेटफार्म दे रहे ने। चलो प्लेटफार्म उनां कोलों ले जाओ, प्रॉपर तरीके से नोट भी ले जाओ, नोट आ रहे ने ना उधरों। और इंजीनियर ही होएगा। ਅਸੀਂ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਨੈਕਸਟ ਈਅਰ ਤੋਂ, ਸਾਡੀ ਪੂਰੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਹੈ ਕਿ ਨੈਕਸਟ ਈਅਰ ਤੋਂ ਅਸੀਂ ਕਲਾਸਿਸ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰ ਦਈਏ। ਹਾਲੇ ਤੁਸੀਂ ਮਾਰ ਕੀਤੇ ਨੇ ਬੱਚੇ, ਜਾਂਦੇ ਹੋ ਤੁਸੀਂ ਫੀਲਡ ਦੇ ਵਿੱਚ? ਜੀ ਮੈਂ ਬਿਲਕੁਲ, ਅਸੀਂ ਜਾਂਦੇ ਵੀ ਹਾਂ ਔਰ ਮਿਲਣੇ ਵੀ ਹਾਂ। ਈਵਨ ਕਿ ਰੀਸੈਂਟਲੀ ਮੈਨੂੰ ਇੱਕ ਅਦਾਰੇ ਨੇ ਵੀ ਕੰਟੈਕਟ ਕੀਤਾ ਹੈ ਕਿ ਸਾਡੇ ਜਿਹੜੇ ਬੱਚੇ ਨੇ, ਔਰ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਵੀ ਮਜ਼ੇਦਾਰ ਕੰਮ ਹੈ ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਝੁੱਗੀਆਂ ਤੋਂ ਬੱਚੇ ਚੁੱਕੇ ਨੇ ਔਰ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਐਜੂਕੇਸ਼ਨ ਦੇ ਰਹੇ ਨੇ। ਵਾਹ ਵਾਹ ਵਾਹ। ਔਰ ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਕਿ ਅਸੀਂ ਇਨ ਫਿਊਚਰ ਜਿਹੜਾ ਨਾ ਉਹ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਇਸ ਕੰਟਰੈਕਟ 'ਚ ਆਉਣਾ ਚਾਹਾਂਗੇ, ਸਾਡੇ ਬੱਚੇ ਤੁਸੀਂ ਟੈਕਨੀਕਲ। ਇਸ ਕੰਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਨਾ ਮੈਂ ਇੱਕ ਨਾਂ ਲਵਾਂਗਾ, ਖਾਲਿਦ ਹਫੀਜ਼ ਸਾਹਿਬ, ਗੈਸਟ ਹਾਊਸ ਜੋ ਸ਼ਮੀਮ ਸਾਹਿਬ ਬਣੇ ਸਨ। ਠੀਕ, ਖਾਲਿਦ ਹਫੀਜ਼ ਸਾਹਿਬ ਸ਼ਮੀਮ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਨਾਂ ਤੋਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਹੈ। ਜੀ ਜੀ, ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਵੀ ਮੁਲਤਾਨ ਤੋਂ ਅੱਗੇ ਇੱਕ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਪਿੰਡ ਹੈ ਜੀ, ਉੱਥੇ ਸਵਾਲ ਹੀ ਨਹੀਂ ਪੈਦਾ ਹੁੰਦਾ ਕਿ ਐਜੂਕੇਸ਼ਨ ਕੀ, ਉੱਥੇ ਪਾਣੀ ਚਾਣੀ ਵੀ, ਉੱਥੇ ਜਨਾਬ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਹਸਪਤਾਲ ਵੀ ਬਣਾ ਲਿਆ। ਵਾਹ। ਔਰ ਸਕੂਲ ਵੀ ਚੱਲਦਾ ਹੈ, ਔਰ ਮੇਰੇ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਵਿੱਚ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਆਉਣਗੇ, ਵਾਅਦਾ ਹੋਇਆ ਜਦੋਂ ਵੀ ਇਸਲਾਮਾਬਾਦ ਆਏ। ਮੈਂ ਹੈਰਾਨ ਹੋ ਗਿਆ ਜੀ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਮੈਨੂੰ ਵੀਡੀਓ ਦਿਖਾਈ ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਸ਼ੁਰੂ ਕੀਤਾ ਔਰ ਕੀ, ਔਰ ਅੱਜ ਇਸ ਵੇਲੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਜਿਹੜੇ ਬੱਚੇ ਨੇ, ਅਸੀਂ ਉਹ ਮਿਲੇ ਸਾਂ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ, ਇਸਲਾਮਾਬਾਦ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਟੂਰ ਹੋਏ ਸਨ, ਉਹ ਬੱਚੇ ਸਨ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੀ ਹਜਾਮਤਾਂ ਵੀ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਕਰਾਏ ਨੇ ਔਰ ਕੱਪੜੇ ਵੀ ਪਵਾਏ ਸਨ, ਚਾਰ ਚਾਰ ਪੰਜ ਪੰਜ ਸਾਲ ਦੇ ਬੱਚੇ ਨੂੰ। ਅੱਜ ਉਹ ਮੈਟ੍ਰਿਕ ਔਰ ਐਫਏ 'ਚ ਨੇ। ऐसे ऐसे लोग भी आए हैं, अच्छे वो लगता है कि जी वो बड़े ठीक ठाक घर के बच्चे ने माशाल्लाह। साडे इत्थे चैरिटी बहुत होंदी है, लेकिन इधर उधर होंदी है, चैरिटी चैनलाइज नहीं होंदी, चैरिटी बड़ी होंदी है। ਸਾਡੇ ਪਾਕਿਸਤਾਨੀਆਂ ਦੇ ਦਿਲ ਐਡੇ ਐਡੇ ਨੇ, ਬੜੀ ਚੈਰਿਟੀ ਕਰ, ਲੇਕਿਨ ਚੈਰਿਟੀ ਲੇਕਿਨ ਮਿਡਲ ਕਲਾਸ ਦੇ ਦਿਲ ਐਨੇ ਨੇ। ਇਹ ਵੀ ਨਾ ਐਲਬਮ ਆ ਰਹੀ ਹੈ, ਹਾਂਜੀ ਬਿਲਕੁਲ, ਰਾਜ ਸਾਹਿਬ ਨਾਲ ਕੰਮ ਹੋ ਰਿਹਾ ਹੈ। ਉਸ ਤੋਂ ਇਲਾਵਾ ਜੀ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਜਦੋਂ ਤੁਸੀਂ ਗਾਓਗੇ ਨਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਤਾ ਲੱਗੇਗਾ ਤੁਸੀਂ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ, ਚਲੋ ਆਓ ਗਾਈ ਫਿਰ, ਮੈਂ ਕਿਹਦੇ ਨਾਲ ਗਾ ਲਿਆ ਫਿਰ ਤੁਹਾਨੂੰ, ਓਏ ਹੋਏ ਕਿਹਦੇ ਨਾਲ ਗਾ ਲਿਆ, ਸੀਰੀਅਸਲੀ ਰਾਏ ਕਿਉਂ ਗਾਣੇ ਤੇ ਮੇਰੇ ਕਿਸ ਨਾਲ ਗਾ ਲਿਆ, ਨਹੀਂ ਸੀਰੀਅਸ ਗਾਣੇ ਟਰਾਈ ਕਰੋ ਨਾ, ਮੈਂ ਚੁੱਕੇ
प्यार है तुहाडा। नहीं लेजेंड लोग। अच्छा प्रोग्राम दा टाइम थोड़ा है तुहाडे कोल, असीं जरा पूरे म्यूजिक दे नाल प्यार करते हैं। हां मूवी दा गाना है भी। ठीक है। जाते-जाते आप तुहाडे कोल मैं पूछना चाहने जल्दी-जल्दी 1 मिनट कोई मैसेज जवाना वास्ते या की हो रहा अगे जल्दी फटाफट। अगे इंशाल्लाह मैं जेड़ा 18 जुलाई नु एशिया पैसिफिक यूथ कॉन्फ्रेंस लई जा रहा हां ऑस्ट्रेलिया, उत्थे मैं इनु प्रेजेंट करांगा इस प्रोजेक्ट नु जेड़ा इंशाल्लाह। पाकिस्तान तो स्पेशल पाकिस्तान पाकिस्तान नु प्रेजेंट करन लई। फिर जेड़ा ओ मैं 1 सितंबर नु यूथ समिट लई भी सिलेक्ट होया स्विट्जरलैंड च जेड़ी हो रही है। पूरी दुनिया चो 1600 उन्होंने लोग सिलेक्ट किए ने, पाकिस्तान च मेरे तो अलावा कुछ होर नौजवान भी ने जेड़े अर्ली जड़ा ना वो सिलेक्ट होए ने। और पैगाम जड़ा वो मैं बल्कि पैगाम नहीं, मैं तो इस कौम नाल कौम और खास तौर पर जी बिजनेस कम्यूनिटी है उन्होंने तो भी अपील भी करना चाहवागे, उन्होंने चाहिए कि ऐसे मिशन जड़े ने एक मिशन हैगा पूरी कौम का मिशन है, किसी की जात का मिशन नहीं है कि यह जो मिशन से साडा साथ देन और खुद भी यहोजे जड़े ने ना इनिशिएट करन यहोजे प्रोग्राम जड़े ने ताकि ज़्यादा तो ज़्यादा नौजवान पढ़न उतो हुनरमंद होकर निकलन और उन्होंने अच्छी नौकरियां मिलन और कमा सकन अपने पैरों पर जड़ा ना वो खड़े हो। नौजवान सारे बिजी हो गए ना सारिया प्रॉब्लम खत्म हो जाएंगी, वेला नौजवान होता है ना वो फिर तुम्हें पता है कि वेला दिमाग के नौजवान ही जो इस्तेमाल हो रहा हर जगह क्योंकि नौजवान जो प्लेटफॉर्म नहीं मिल अपने कामयाब हो जाओ आने अगले 15-20 साल माशाल्लाह साडा कोई ऐसा कोई हुनर ऐसा नहीं होगा जिदे अगले कहन के यार नहीं है हुनर नहीं है हुनर। और एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जिन्हों मैं जानना वहाँ बरगद जो कि सही मानिया च एरा काम कर रहा, मतलब सही मानिया च नौजवानों लई काम कर रहा इत्थे उन्हां दी अवेयरनेस लई। और मेरा और नाल जिहड़ा होया इंट्रोडक्शन मेरे उस्ताद ने इकबाल हैदर भट्ट साहब जो कि UN फैलो मैंबर ने यूनाइटेड नेशन फैलो मैंबर ने और यूनाइटेड नेशन यूनिवर्सिटी फैकल्टी मैंबर भी है ने ते उन्हों को बहुत कुछ सीखे खास तौर पर उन्होंने रहनुमाई बहुत कुछ सीखे VN अपना ब्रॉड करने का मौका मिला। हंसता रहा तो वसदा रहा तो तरक्कियां करता जाओ बड़े इंशाल्लाह बहुत आगे जाना बहुत आगे जाओगे जी। थोड़ी भी बड़ी मेहरबानी तुम दूसरी बार आए स्पैशल आए बड़ी मेहरबानी थोड़ी और जाते जाते अभी थोड़े को जरूर कुछ ना कुछ सुनेंगे तो असं जरा इजाजत ला लेंगे पहले लो जी साढ़े वालों इजाजत ते कल इंशाल्लाह एक नवे कल नहीं कल अगे तो छुट्टियां आ जाएंगी दो फिर इंशाल्लाह एक फिर नवे पराने के नाल हाजिर होंगे दे इजाजत रब रखा माइक लवो तो आओ जरा इधर।